students, welcome to online study. So dear students, today we will study fifth lesson, the 100 dresses. E.L. Ozer Hester is the author. And before you read, how do we judge the people around us by their money, wealth and possessions? Or is there something of more enduring value to look for in a person? पढ़ने से पहले जो है आपको एक थोड़ी सी जानकारी दी जाती है कि आप जो हैं अपने चारों ओर जो लोग रहते हैं उनको कैसे जज करते हैं। फॉर एग्जाम्पल दिए गए ना कि हम उन्हें मनी के द्वारा जज उनके पास बहुत सारा मनी है उसके जरिए या उनकी वेल्थ कितना रुपया उनके पास स्वास्थ्य कैसा उनका और कैसा उनका दिखावा उस तरीके से हम उनको जज करते हैं उनके पास क्या क्या चीज़ें इस तरह हम उनको जज करते हैं जो हमारे सराउंडिंग में लोग रहते हैं। स्टोरी में क्या बताया गया है एक सेंसिटिव पुअर यंग गर्ल है बहुत ही गरीब लड़की है और वो उसके क्लासमेट्स के द्वारा जो जज की जाती है जिसका नाम का था पांडा पिनोस्की जो एक यंग गर्ल थी पॉलिश गर्ल थी और वो स्कूल को जाती है वहाँ पर जो है अमेरिकन चिल्ड्रन होते हैं तो वहाँ पर वो उसके साथ डिफरेंट तरीके से बिहेव करते हैं। तो इस लेसन में हम ये पढ़ें फर्स्ट पैराग्राफ टुडे मंडे वांडा पिनोस्की वाज नॉट इन हर सीट बट नोबडी नॉट इवन पैगी एंड मैडलिन द गर्ल्स हु स्टार्टेड ऑल द फन नोटिस्ड हर अब्सेंस यूजुअली वांडा सैट इन द सीट नेक्स्ट टू द लास्ट सीट इन द लास्ट रो इन रूम 30 सी सैट इन द कॉर्नर ऑफ द रूम वेयर द रफ बॉयज हु डिड नॉट मेक गुड मार्क्स सैट corner of the room where there was more scuffling of feet meaning of the word scuffling of feet noisy or dragging movement of the feet on the ground means ki jo hai jab koi chalta hai to usne awaz karte hue pair ko ragadte hue jana scuffling of feet most roars of laughter were anything funny was said and most mud and dirt on the floor Banda did not sit there because he was rough and noisy on the contrary he was very quiet and rarely said anything at all and nobody had ever heard her laugh out loud sometimes that twisted her mouth into a crooked sort of smile but that was all nobody knew exactly why Banda sat in that seat unless it was because she came all the way from Wogan Heights and her feet were used caked with dry mud but no one really thought much about Banda once she sat in the corner of the room the time when they thought about Banda was outside of school hours at noon time when they were coming back to school or in the morning early before school began in groups of two or three or even more would be talking and laughing on their way to the school yard then sometimes they would look for Banda have fun with her. The next day, Tuesday, Banda was not in school either, and nobody noticed her absence again. But on Wednesday, Peggy and Mary, who sat down front with the other children, who got good marks and who didn't track in the hall, lot of mud, did notice that Banda wasn't there. Peggy was the most popular girl in school. She was pretty. She had many pretty clothes, and her hair was curly. Mary was her closest friend. Peggy and Maggie noticed Banda's absence was because Banda had made them late to school. They had waited and waited for Banda to have some fun with her and she just hadn't come. They often waited for Banda Pinoski to have fun with her. Now understand the explanation. यहाँ पर बता रहा होता कि जो है आज सोमवार के दिन जो है Banda Pinoski जो थी वो अपनी सीट पर नहीं बैठी थी सीट में नहीं बनी थी वर्डन उसकी अब्सेंट में किसी ने भी उसकी तरफ उस सीट की तरफ मुझे कोई ध्यान नहीं दिया कि वो आज नहीं आई मैगी और मैंगलिन ने भी नहीं उसमें जो है वो लड़की थी उन्होंने भी उसको तरफ ध्यान नहीं दिया वे लड़की थी उन्होंने पूरी मजाक वाली बात शुरू की थी स्टार्टिंग में उसके बारे में और कॉमनली क्या होता है बांडा तेरा नंबर के अंतिम कमरे के अंतिम जो रो होती है वहाँ पर सीट पर बैठा करती थी और वह कमरे में कोने में बैठा करती थी जहाँ पर जो है वो
ब्याह करने वाले लड़के होते थे और जिनके बड़ी आंख नहीं आया करते वो बैठते थे, मीन्स जो है जो पढ़ने में अच्छे नहीं होते, और जहाँ पर सबसे ज़्यादा पैरों से जो है मतलब रगड़ने की आवाज़ें आती थी, सबसे ज़्यादा हंसने और ठाके मारने की आवाज़ें आती थी, उसमें मजाक की बात कही जाया करती थी, और फर्श के ऊपर सबसे ज़्यादा कीचड़ और धूल इकट्ठा हुआ करती थी। स्थान के बारे में बताते जा रहे हैं पांडा डिड नॉट सिट देयर बिकॉज़ ही वाज़ अफ्रेड बाय देम। तो पांडा वहाँ पर इसलिए नहीं बैठे क्योंकि वहाँ पर बड़ा शोर होता था और वहाँ शोर करने वाली लड़कियाँ थी, इसकी विपरीत लगता है कि बहुत शांत रहने वाली लड़की थी, ऑन द कंट्री शी वाज़ वेरी क्वाइट और शायद ही मतलब कभी भी बात बोला करती थी, और कभी भी किसी ने ऊँचा उसे हंसते हुए नहीं सुना था, और कभी कभी वह अपने मुँह को टेढ़ी सी हंसने की शक्ल में मरोड़ लेती थी, बस वह इतना ही करती थी। नहीं पता था कि पांडा उस सीट पर क्यों बैठा करती थी, इसके बारे में यही कहा जाता था कि वॉकिंग स्लाइड का से जो पूरा रास्ता चल कर आती थी, पैदल आती थी, ऊंचाई पर खड़ा उसका, और उसके पाम क्या होते थे सूखे हुए कीचड़ से भरे हुए होते थे, और रियलिटी में क्या था कोई भी पांडा पनौस्की के बारे में ज़्यादा नहीं सोचता था, जब एक बार वह कमरे होने में बैठ जाती तो उसके बारे में कोई सोचता था कि क्या करती है वो, और वह समय जब पांडा के बारे में पूरा समय वो सोचते थे फूल वाले समय से आगे पीछे का समय हुआ करता था, वो तो समय तो दोपहर का समय होता था जब भी स्कूल को जब वापस लौट रहे होते हैं, फिर आप स्कूल से शुरू होने से पूर्व भी मॉर्निंग का जो समय होता है उसमें दो या तीन से ज़्यादा के जो ग्रुप्स होते थे झुंड होते थे स्कूल के आंगन की तरफ आते थे, वो अब आपस में बातें कर रहे होते हैं और हंस रहे होते थे, और तब भी कई बार पांडा की जब वो बेट करने लगते थे उसके साथ मजाक करने की वो आए। अगले दिन मंगलवार के दिन पांडा स्कूल नहीं, और दोबारा फिर उसकी अनुपस्थिति में किसी ने ध्यान दी है, बट ऑन वेडनेसडे वाले दिन क्या हुआ, पैगी और मैडी जो दूसरे चिल्ड्रन के साथ मतलब आगे तरफ बैठा करती थी, जिसके बड़ी अंक आ रहे थे, मतलब वो पढ़ने में अच्छी लड़की थी और वो पूरे कीचड़ से चलकर भी नहीं आती थी, और उसने क्या किया पहले ही मतलब अनुमान लगा लिया था कि पांडा वहाँ पर नहीं थी, और पैगी जो सबसे पॉपुलर लड़की थी लोकप्रिय थी वो बड़ी ही पेटी सुंदर थी, और उसके पास अनेकों ऐसे ड्रेसेस थी, उसके बाल भी एकदम करली बगैर करले थे, और मैडी उसकी सबसे अच्छी मित्र थी, जिस कारण के पैगी और मैडी ने पांडा की अनुपस्थिति को भांपा था, और ये था कि पांडा ने ही स्कूल से देरी करवा दी, लेट पांडा का इंतजार करते नहीं ताकि उसके साथ जो है कुछ ना कुछ मजाक कर लें, उसे छेड़छाड़ कर सकें, तंग कर सकें उसको, और वह आई ही नहीं थी, वो ब्राय पांडा पनौस्की की जो है वो बैठ के करती थी उसके साथ मजाक करने की। हियर इन द क्लासरूम डज पांडा सीट एंड हाई, कि पांडा जो थी वो क्लासरूम में कहाँ बैठती थी और वो कहाँ बैठती, वो नेक्स्ट टू द लास्ट सीट, वो लास्ट सीट होती वहाँ पर बैठती थी, और उसकी फीट कैसे होती थी एकदम मडी होते थे। तो ये क्वेश्चन है, सेकंड क्वेश्चन था वेयर डज वांडा लिव, कि वांडा कहाँ रहती थी, वो कहाँ रहती थी, वॉकिंग साइड्स। थर्ड क्वेश्चन था व्हेन एंड व्हाई डू पैगी एंड मैडी नोटिस वांडा सेंस, उसके सेंस में क्या सोचते थे वो, उसको वेट करते थे स्कूल आने के लिए उनका, ताकि उसके साथ वो मजाक कर ले, बट वांडा उस दिन आई नहीं। फोर्थ क्वेश्चन है व्हाई व्हाट डू यू थिंक टू हैव फन विद हर गर्ल्स, इसका मीनिंग कुछ है कि बोथ पैगी एंड मैडी वांटेड टू मेक फन ऑफ पांडा की, तो दोनों जो थी वो पांडा के साथ मजाक करना चाहती थी, सो दे वांटेड टू हैव टू लाफ एट हर एंड फर्स्ट एंजॉय देम, तो उसके साथ मजाक करती थी, टू हैव फन विद हर मीन्स मजाक करना उसके साथ। Students, remaining part of this lesson, we will study next video. Okay, thank you. Have a good day.